बोलो। दर्द ज़्यादा है, हाँ। स्टेज फैट तो दर्द देता है, सोच तो पे भी झनका है। अच्छा। ऐसा करना हुआ हाथ है ओके। ऊपर इतना तो उसके बाद उठा तो बहुत दर्द देता है, देखो बहुत सारा दर्द पकड़ा था, छोड़ता है। कितने दिन से है? ये 20-25 दिन से है। अच्छा। ये दोनों हाथों को ऊपर उठाओ, पूरा फुल ऊपर। ओके, छोड़ो। और एक बार उठाओ। ये तो ऐसे तो उठता नहीं, ये उठता है, ये नहीं उठता। छोड़ो छोड़ो। और एक बार उठाओ। कितना होता है तो? ये हाथ। अच्छा। Actually, he has some glenohumeral joint issue. The line, this is glenoid fossa. The humeral head is gone and stuck inside. The ACL, acromioclavicular joint, is glenohumeral subluxation. He has he lacked to do the chiropractic adjustment. First, we will do the assessment. Okay. Okay. Any pain in this angle? हाँ जैसे फिर आप दुखता है। Relax, relax. It's not moving at all. See, external movement is restricted. Internal movement is that also restricted. This is the main issue. Okay. Now I am going to adjust the shoulder. Before that, I am going to adjust the thoracic spine because this thoracic spine supplies to these muscles. उल्टा लेटो. फुल ढीले छोड़ो गर्दन. आराम से लेटो तुम्हें क्या भी नहीं. वैसा फिराना नहीं मुंडी जी, सीधा रखो, फुल ढीली छोड़ो और ढीली करो गर्दन. अभी सामने फिरो. गर्दन में दर्द आता है तुम ना, ऊपर लेटो. सांस भर को बाहर छोड़ो. एक छोटा एक हल्का क्लिक होता था. ओके, सांस भर को और एक बार करना. होगा. I know. पहले छोड़ो, सांस भरो और बाहर करके छोड़ो. कर जी. हाँ, होगा. सांस भरो, छोड़ो बाहर. अब आराम है. जो खट्टा वाला था। आप रह गए हो क्या? ऐसा करो फेस. सांस बाहर छोड़ो जी. जी दर्द होता है, उठाना करो. नीचे छोड़ो, उठाओ ऊपर, उठाओ नीचे छोड़ो, ऊपर उठाओ. इम्प्रूव्ड है, लिटिल बिट इम्प्रूव्ड है. यस सर. अभी ऐसा है ना, ऐसे देखो. दर्द होता है, दर्द है करके तुम्हें छोड़ा ले तो ऐसा चल जाती. क्लैप्स मारो जी. करो 10 टाइम करो. यहाँ जरा उठा हाथ, हाथ उठ रहा है. दर्द कैसा फील हो रहा है? दर्द उसका मालूम पड़ा नहीं, एकदम झटका मारते. पहले से नहीं आता. सही बात. पहले कम कर स्टम्प को बहुत दर्द होता है. अभी कैसा फील कर रहे हो? पकड़ जाएगा मजा अलग.
हाथ उठ रहा है बट दर्द रहता, ठीक है, नहीं होता। क्लीन से फील मानो, क्लिक उनको भी मालूम।